हाय दोस्तों, आप सभी को एक्सप्रेस गाइड में स्वागत है। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ पैरोट यानी कि तोते के बारे में। इन दिनों कुछ व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स तोते के प्राइस के बारे में पूछ रहे थे और तोता पेट मार्केट में मिलता है कि नहीं ये जानना चाहते थे। तो मैं सभी व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स को जो नहीं जानते थे उन लोगों को बोलना चाहता हूँ कि पैरोट यानी कि तोता भारत में पालना इलीगल है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के आधार पर भारतीय बाघ यानी स्वदेशी परिंदे भारत में पकड़ना, बेचना, खरीदना और पालना ये सभी इलीगल माना जाता है। इसके लिए सजा भी हो सकती है और जुर्माना भी देना हो सकता है। तो कोई भारतीय परिंदा ना पकड़े, ना बेचे, खरीद के घर में मत पालिए। और पेट्स मार्केट में मिलता है कि नहीं इसके बारे में मैं बोलना चाहता हूँ कि पेट्स मार्केट में इलीगली चोरी छुपे तोते बेचते हैं कुछ लोग। तो आप कभी भी पेट्स मार्केट से तोते को मत खरीदे, ये इलीगल है। कभी कभी ऑनलाइन ऐप भी पेट्स ग्रुप में भी इसका ऐड देखा जा सकता है, तो आप लोग इसको अवॉइड करें। मेरा ये सुझाव और मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलूँगा नई वीडियो के साथ। और आप लोगों को मेरे वीडियो अच्छे लगे तो ज़रूर कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना।